बीच में घुंघरू का आवाज आ रहा था पर अभी थोड़ा कम। घुंघरू का आवाज आ रहा था, अभी नहीं आ रहा, थोड़ा कम हो गया। और कोई बात? बस। कब शुरू होगी? क्या क्या शुरू करना चाहते हो? दरबार चलाएंगे गुरुदेव आपकी कृपा पर हाँ ऐसा आवाज कौन सी शक्ति की आवाज आपको समझ में आती है? माता का ज्यादा है? कर्ण मातंगी की ज्यादा कर्ण मातंगी की शक्ति तेज चल रही है। अच्छा, और कौन सी शक्ति है? और कौन सी है? भैरवनाथ की है। बाहर गए थे। अच्छा। और बताओ। बताओ कार्तिक। वही गुरुदेव पूछना था कि क्या पूछना था? शक्ति कब चालू होगी, क्योंकि आभास होता है। शक्ति? थोड़ा सा आगे आगे बात करो। शक्ति क्या हो गया? चालू नहीं हो रही है? चालू हो रही है, महसूस होता है। हाँ, फिर दिक्कत क्या है? कान में भी थोड़ा। कान में आवाज आने लगी? नहीं, आने नहीं लगी पर थोड़ा महसूस। कान में आवाज आती है मतलब महसूस होती है ना आवाज? हाँ ठीक है, क्या महसूस होता है? जैसे बस हवा हवा चलने जैसा, और कभी कभी एक बार ऐसा हाँ ऐसा आवाज। कौन सी शक्ति की आवाज आपको समझ में आती है? माता का ज्यादा है? कर्ण मातंगी की ज्यादा। कर्ण मातंगी की शक्ति तेज चल रही है। अच्छा, और कौन सी शक्ति है? और कौन सी है? भैरवनाथ की है। भैरवनाथ की है, ठीक है। तो भैरवनाथ की शक्ति ये नहीं आ रही है? बीच में घुंघरू का आवाज आ रहा था पर अभी थोड़ा कम है। घुंघरू का आवाज आ रहा था, अभी नहीं आ रही, थोड़ा कम है। थोड़ा कम हो गया। और कोई बात? बस। कब शुरू होगी? क्या क्या शुरू करना चाहते हो? दरबार चलाएंगे गुरुदेव आपकी। दरबार चलाना चाहते हो, ठीक है। और कोई बात? और कुछ पूछना हो तो पूछ लो। हैं? ठीक है, चलो हमने क्या लिखा है वो पढ़ो। तंत्र शक्ति साधना गद्दी दरबार की प्राप्ति 2026 में मई माह से मातंगी एवं भैरव दूत की प्राप्ति होगी। क्या लिखा है? क्या लिखा है? मई महीने से, मई माह से मातंगी एवं भैरव दूत शक्ति प्राप्त पूर्ण अनुभव होगा। हनुमान जी कृपा करेंगे, पारिवारिक अनबन खत्म हो जाएंगे। जय जय। ठीक है, पारिवारिक अनबन चल रहे हैं क्या? है? पारिवारिक अनबन खत्म होंगे, नीचे लिखा हुआ है। ठीक है, अब सीधे बैठ जाओ।